अस्सलाम वालेकुम। FIA के तमाम एस्पायरेंट्स आप को जैसे कि मालूम है, लास्ट वीडियो में मैंने बताया कि FIA के LDC के जो है वो टाइपिंग टेस्ट जो है वो शेड्यूल हो चुके हैं और स्टूडेंट्स को SMS आ रहे हैं, ईमेल्स आ रही हैं और आप लोग अपना ख़ुद भी जो है वो रिज़ल्ट पोर्टल से चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने लास्ट वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लगाया हुआ है। तो ये वीडियो LDC और UDC वालों के जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट आगे देना उनके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने जा रही है और बहुत ज़्यादा डिमांड थी इस वीडियो की कि टाइपिंग टेस्ट FIA का किस तरह का होगा, किस सॉफ्टवेयर पे जो है वो ये टाइपिंग टेस्ट होगा, कितने मिनट का टाइपिंग टेस्ट होगा और इसके अंदर कैसे पैराग्राफ्स होंगे, कितनी % एक्यूरेसी रिक्वायर्ड है। तो ये वीडियो को आप लोगों ने एंड तक ज़रूर देखना। तो ये वीडियो जो है ये लास्ट कंडक्टेड FIA जो टेस्ट हुए हैं लास्ट ईयर्स में उनकी बेस पर जो है ये वीडियो जो है वो बनाई गई है। सबसे पहले अगर हम बात कर लें FIA टाइपिंग टेस्ट की डिटेल्स के हवाले से, तो जो सॉफ्टवेयर FIA ने लास्ट टाइम जो पिछले सालों में जो यूज़ करता आ रहा है वो टाइपिंग मास्टर है। या आप लोग भी इसके ऊपर प्रैक्टिस करें ज़्यादा से ज़्यादा। टाइपिंग मास्टर एक वेबसाइट है, सॉफ्टवेयर है जिधर आप लोग टाइपिंग कर सकते हैं। ड्यूरेशन 5 मिनट की आप लोगों के पास होगी, जिसमें आपने इंग्लिश का आपको जो है वो पैसेज एक दिया जाएगा, एक पैराग्राफ दिया जाएगा जिसकी आप लोगों ने टाइपिंग करनी है और सिर्फ इंग्लिश के अंदर आपकी टाइपिंग चेक होगी। उर्दू के अंदर जो काफ़ी बच्चों को ये क्यूरी आ रही है कि क्या उर्दू में भी टाइपिंग करनी होगी, तो नहीं, उर्दू में आप लोगों ने टाइपिंग नहीं करनी, सिर्फ इंग्लिश की टाइपिंग टेस्ट आप लोगों का होगा। अब वो जो पैराग्राफ आपको देंगे वो किसके रिलेटेड होगा, तो वो FIA रिलेटेड एक पैराग्राफ होगा उसके अंदर और 90% आप लोगों को जो है वो उसके अंदर रिक्वायर्ड एक्यूरेसी चाहिए। मतलब 90% कम से कम आप लोगों की जो आप टाइप करें उसके अंदर वो एक्यूरेट होना चाहिए। इससे जो ज़्यादा अबव होगा उसके उतना ही ज़्यादा प्लस पॉइंट है। MS ऑफिस टेस्ट इसके अंदर कोई इंक्लूड नहीं है, उर्दू टाइपिंग इसके अंदर इंक्लूड नहीं है। अब जो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट गाइडलाइंस हैं वो ये है कि आप लोग उन एरियाज़ को फोकस करें जिसमें FIA की जैसे स्पेसिफिक टर्मिनोलॉजीज़ यूज़ होती हैं, जैसे FIR, इन्वेस्टिगेशन, साइबर क्राइम, एंटी टेररिज्म, इमिग्रेशन, ह्यूमन ट्रैफिकिंग। तो ये एग्जांपल्स हैं इस तरह के वर्ड्स को टाइप करने की। इस तरह के पैराग्राफ्स आप लोग चैट GPT से मंगवाएं, इस तरह के पैराग्राफ जिसके अंदर FIA के रिलेटेड इंफॉर्मेशंस हैं, उनको आप लोग जो है वो इस सॉफ्टवेयर पे या कोई भी और सॉफ्टवेयर पे आप अगर प्रैक्टिस करना चाह रहे तो प्रैक्टिस करें। 2 से 3 दिन है। कुछ बच्चों का मंडे को टेस्ट है, 3 अगस्त को टेस्ट है, कुछ का 4 अगस्त को टेस्ट है। तो आप लोग इसकी ज़रूर और जो है वो प्रैक्टिस करके जाएं ताकि आप लोगों को इसके अंदर प्लस पॉइंट्स मिलें। फिर आप लोगों ने 90% एक्यूरेसी का भी ख्याल रखना है और जो स्पेशल अटेंशन आप लोगों ने देनी है कि जिस तरह नंबर्स आ जाएंगे, डेट्स आएंगी उसके अंदर, उस पैराग्राफ के अंदर PPC सेक्शंस आएंगे जैसे 302, 419, इस तरह के आप लोगों के सेक्शंस भी उसके अंदर मेंशन होंगे पैराग्राफ में जो आप लोगों को टाइप करनी है। तो सिर्फ ये नहीं कि आपने इंग्लिश लेटर्स की ही प्रैक्टिस करनी, साथ साथ आपने न्यूमेरिक अंदर वैल्यूज़ भी कुछ ना कुछ उसके अंदर होंगी। तो दोबारा से मैं बता दूं कि ये इन्फॉर्मेशन जो है ये सिर्फ मोस्ट रीसेंट टेस्ट पैटर्न के मुताबिक आप लोगों के साथ शेयर की गई है। माइनर चेंजेस हो सकते हैं आप लोगों के टेस्ट के अंदर, तो ये कोई फाइनल या कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं है कि जो है वो सिर्फ यही वाला सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हैं FIA वाले। ये लास्ट ईयर की बेस पर जो है वो वीडियो बनाई गई है। मे बी इस टाइम भी, इस दफ़ा भी वो यही सॉफ्टवेयर यूज़ करें या फिर कोई और सॉफ्टवेयर जो है वो यूज़ करें। मज़ीद ऐसी अपडेट्स के लिए FIA के रिलेटेड और मज़ीद दूसरी गवर्नमेंट जॉब्स के लिए चैनल से कनेक्टेड रहिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।